एक बार एक पेड़ पर एक चिड़िया और चिढ़ा रहा करते थे। एक दिन चिड़िया चिढ़े से कहती है, कहीं तुम मुझे छोड़ के उड़ तो नहीं जाओगे? तो चिड़ा कहता है, अगर मैं उड़ जाऊं तो तुम मुझे पकड़ लेना। चिड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूं, मगर फिर पा तो नहीं सकती। ये सुन के चिड़े के आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने पंख तोड़ दिए और बोला, अब हम हमेशा साथ रहेंगे। फिर एक दिन जोर का तूफान आता है और चिड़िया उड़ने लगती है। तभी चिड़ा बोला, तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। चिड़िया उड़ जाती है और कहती है, ठीक है, तुम अपना ख्याल रखना। जब तूफान थमा और चिड़िया वापस आई तो उसने देखा चिड़ा मर चुका था और एक पेड़ की डाली पर लिखा था, काश वो एक बार तो कह देती, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकती, तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता। दोस्तों, अच्छा लगा हो तो